दोस्तों, अगर एक बाइक में हेलीकॉप्टर के इंजन लगा दिया जाएगा तो क्या होगा। जी हाँ, ऐसा ही कुछ करा गया है MTT Y2 के सुपर बाइक के साथ। दरअसल अमेरिका के MTT मेरीन टर्बाइन टेक्नोलॉजी ने MTT Y2 के नाम की बाइक बनाया है और इसमें हेलीकॉप्टर का इंजन लगाया है। कंपनी का दावा है ये बाइक 440 किलोमीटर की स्पीड से चलाया जा सकता है और इस बाइक में रोल्स रॉयस का एलिसन 215C20V टर्बोशॉफ्ट सीरीज का इंजन लगाया हुआ है। इसी के कारण बाइक में इस्तेमाल होने वाला फ्यूल केरोसिन और डीजल का मिक्सचर है। इस बाइक में ज़्यादातर कार्बन फाइबर का इस्तेमाल किया गया है और इसी सब कारण के चलते हुए ये बाइक गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी अपना नाम शामिल कर लिया है। तो गाइस, ऐसे ही अमेजिंग वीडियो पाने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल।